तोता और उसका एक बच्चा डेजर्ट पर पुराना एक टंकी ट्रक लाते हैं और बड़ा तोता उस टंकी को साफ करने लगता है, जबकि छोटा तोता उसके लिए ठंडा नारियल पानी लेकर आता है। फिर दोनों तोते मिलकर एक गहरा तालाब से पाइप जोड़कर उस पाइप से टंकी में पानी भरते हैं और पानी भर जाता है। फिर आसपास के सारे जानवर आकर उस टंकी का पानी पीते हैं। फिर भी तोते रोने लगते हैं, क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब